अस्सलाम वालेकुम सर, ये सोनाटा N9 है और कस्टमर के घर हमने विज़िट किया। ये गाड़ी जो है स्टार्ट नहीं हो रही। अच्छा सर, गाड़ी की बैटरी जो है वो हमने रिप्लेस कर दी है, लेकिन अभी भी ये जस्ट एक्सेसरी मोड पे जा रही है। ब्रेक पे मैंने पावर रख दिया, ब्रेक पैडल पुश कर रही है। गाड़ी जो है सिर्फ एक्सेसरी मोड पे जा रही है। तो सर गाड़ी को हम ड्राइव करके डीलरशिप पे ले आए और गाड़ी में वापस से इसका अपना पीसीबी बॉक्स लगाया है और अब ये बिल्कुल परफेक्ट काम कर रही है। स्टार्टिंग भी बिल्कुल नॉर्मल है, कोई डीटीसी भी नहीं है इसमें। एसएसआई मोड भी ऑन है, इग्निशन भी ऑन हो रहा है और ये ब्रेक पैडल मैंने पुश किया है। गाड़ी भी बिल्कुल नॉर्मल स्टार्ट हो रही है। अच्छा सर, क्लस्टर पे आप देख सकते हैं, इस पे सिर्फ एसएसआई मोड जो है उसका एक इंडिकेशन आ रहा है। मैं पुश बटन को जो है प्रेस कर रहा हूँ। ब्रेक पैडल मैंने ऑलरेडी पुश किया हुआ है। लेकिन गाड़ी क्रैंकिंग वगैरह नहीं कर रही है और आईजी ऑन मोड पे नहीं जा रही है। ये जरा चेसिस पे अच्छा सर, पीसीबीए में इग्निशन 1 और इग्निशन 2 की जो रिले लगी हुई है उनकी इनपुट और आउटपुट की पिनों को जो है वो टाइट किया है और पीडीसी ए करेक्टर में और पीडीसी बी करेक्टर में जो आउटपुट आ रही है आईजी की, उन पिनों को भी टाइट किया। अभी गाड़ी जो है वो बिल्कुल नॉर्मल, इग्निशन भी ऑन हो रहा है, ये एक्सेसरी मोड है, इग्निशन भी ऑन हो रहा है और ब्रेक पैडल को मैं पुश करके स्टार्ट कर रहा हूँ। गाड़ी नॉर्मल जो है स्टार्ट भी हो रही है। सर बैटरी वोल्टेज आप देख सकते हैं 9.6 वोल्ट आ रहे हैं। सर पीसीबीए ब्लॉक में 11 नंबर पिन है। आपको IG1 रिले का कंट्रोल चेक कराने लगाऊं। इग्निशन स्विच दबाएं, ब्रेक पे पावर रख के दबाएं, स्विच दबाएं, स्विच कंट्रोल। इस पे आप देख सकते हैं वोल्टेज आ रहा है। बस ठीक है, बंद कर दें, बंद कर दें। अभी जब फिर आवाज दूंगा फिर एक बार दबाइएगा। अच्छा अच्छा सर, पीसीबीए ब्लॉक की 5 नंबर पिन है। IG2 रिले का कंट्रोल आपको चेक करने लगाऊं। इग्निशन स्विच दबाएं, एक बार फिर से दबाएं। यहाँ पे भी वोल्टेज बिल्कुल परफेक्ट आ रही है। मल्टीमीटर की एक वायर को पीडीसीए की 2nd नंबर पिन में लगाया है और दूसरी वायर को ग्राउंड की है। गाड़ी को मैं इग्निशन लगा रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं IG2 रिले का आउटपुट नहीं आ रहा है। स्कैनर लगाया है गाड़ी में, डीटीसी आप देख सकते हैं 0 डीटीसी है। आप और कम्युनिकेशन भी बिल्कुल परफेक्ट हो रही है। सर पीसीबीए ब्लॉक की 18 नंबर पिन है और ये मल्टी फ्यूज IG1 का जो है करंट आपको चेक करा रहा हूँ। यहाँ पे बिल्कुल परफेक्ट आ रहा है।
ये सर PCBA ब्लॉक की 9 नंबर पिन है। इसमें IG2 मल्टीफ्यूज का इनपुट आपको चेक करा रहा हूँ। यहाँ पे भी वोल्टेज बिल्कुल परफेक्ट आ रहे हैं। जैसे सर PDCB की 17 नंबर वायर और PCB की 1 नंबर वायर है। IG1 की जो रिले का आउटपुट है, वायर की रेजिस्टेंस आपको चेक करा रहा हूँ 0.3 ओम आ रही है। PDCA की 2 नंबर वायर और PCB की 21 नंबर वायर, उसमें आपको वायर की रेजिस्टेंस आपको चेक करा रहा हूँ 0.4 ओम की रेजिस्टेंस आ रही है। मल्टीमीटर की एक वायर को PDCA की 2 नंबर पिन में लगाया है और दूसरी वायर को ग्राउंड की है। गाड़ी को मैं इग्निशन लगा रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं IG2 रिले का आउटपुट नहीं आ रहा है।